जी हाँ मेरे प्यारे साथियों और सभी क्षेत्रवासियों, सुपर डीजे का प्यार भरा नमस्कार। तो चलिए आप सभी को अपने साउंड चेक की तरफ लेकर चलते हैं। शुरू करते हैं एक धमाकेदार साउंड चेक। अटेंशन प्लीज, फ्रीक्वेंसी चेक वार्निंग, हाई फ्रीक्वेंसी। Sound check complete. Now close your eyes and feel the vocal. बेटा मैं सुपर डीजे ललकारता नहीं, सीधा ठोकता हूँ बेटा। मैं इस डीजे लाइन में तेरा बाप हूँ, मेरे एक बेस से तेरा कान का पर्दा फट जाएगा। क्योंकि बेटा मैं तेरे जैसे घिसा पिटा डायलॉग नहीं मारता। इसलिए बेटा यह 2 कौड़ी का डायलॉग अपने डीजे मलिक को जाकर सुनाना, सुपर डीजे को नहीं। हम संतोष पागल नहीं। कुत्ते का पिल्ला कुत्ता होता है, शेर नहीं। कुत्ता है तो कुत्ता। हम संतोष पागल नहीं। सुन बेटा, अगर तू एक बाप की औलाद है तो सुपर डीजे को हरा कर दिखा। और जो तू कहता है कि टीना फाड़ दूंगा, आज मैं तेरा टीना छेद कर दूंगा। सीधी तरह खड़े रहो बेटा। DJ SNK आज तक किसी डीजे वाले की इतनी हिम्मत नहीं हुई जो मुझे हरा सके। मैं सुपर डीजे तेरे को ओपन चैलेंज करता हूँ, मुझसे कंपटीशन करके दिखा। मैं इस डीजे लाइन का बादशाह हूँ, यहाँ की पब्लिक खुद जानती है। मैं कुछ नहीं बोलूँगा। हम हैं सुपर डीजे, मलाका प्रयागराज।